जरा ध्यान से देखो, ये मासूम सी पक्षी, लेकिन इसके मुंह में दांत है। हाँ, ये बत्तख नहीं, ये हंस है, और इसके मुंह के अंदर सच में दांत जैसे स्ट्रक्चर होते हैं। अब आप सोच रहे होंगे पक्षियों के दांत तो होती ही नहीं है, तो फिर ये क्या है? दरअसल हंस के ये असली दांत नहीं होते, इन्हें कहते हैं सेरेटेड एजेस, जो जीभ और चोंच के अंदर होती है। इसका काम है मछली, घास या खाना पकड़कर फिसलने से रोकना। इसी वजह से जब हंस मुंह खोलता है तो वो देखने में किसी डरावने जानवर जैसे लगता है, लेकिन सच ये है, हंस खतरनाक नहीं, बस नेचर का एक अनोखा डिजाइन है। ऐसे हैरान कर देने वाले फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।